50 वीडियोस कंप्लीट होने की खुशी में मैंने बनाया है शीर खुरमा, जिसके लिए मैंने लिया 1 लीटर तपेले का दूध और कुछ ड्राई फ्रूट्स, जिसे मैंने दूध को बॉईल करने के लिए रख दिया। ड्राई फ्रूट्स काट के मैंने ऑयल में ड्राई फ्रूट्स को हल्का भून लिया और सेवइयों को भी भून लिया। मेरा दूध बॉईल हो चुका था, जिसमें मैंने अपना मीठे के हिसाब से मैंने शक्कर डाला और ड्राई फ्रूट सेवइयाँ डाल के मैंने पकाया। और देखिए फाइनली मेरा शीर खुरमा रेडी है।